एक बगीचे में टिल्लू नाम का एक बातूनी तोता रहता था। एक दिन उसे एक पेड़ पर हरे पीले अमरूद लटकते दिखे। क्या टेस्टी लग रहे हैं। टिल्लू की आंखें चमक उठीं। वह उड़कर पास गया, लेकिन अमरूद एक पतली टहनी पर थे। टिल्लू ने झपट्टा मारा, लेकिन टहनी हिल गई और अमरूद दूर हो गए। उसने कई बार कोशिश की, लेकिन हर बार असफल रहा। थककर टिल्लू बोला, ये तो कच्चे ही होंगे, खट्टे लगेंगे, और गुस्से में उड़ गया। मॉरल: जो चीज हमें नहीं मिलती, हम अक्सर उसे बुरा कह देते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।